जस पंजाबी ते एक बार फिर तुहाडा स्वागत करते हैं। मैं केपी सिंह टू द पॉइंट विच एक बार फिर किसानों की उस बस में सवार हैं, जिहड़ी बस दे विच किसान जथेबंदियां दे नुमाइंदे सारे बैठे है, मीटिंग करके आए हैं। तो इस मीटिंग विच की कुछ निकलिया, ये सारी गलबात इन्हां नाल होवेगी। कल्ला कल्ला पॉइंट है जिहड़ा जस पंजाबी तुहानूं जस टीवी तुहानूं सवेर दा दस रहा है कि जिहड़ी प्रेजेंटेशन इन्हां दित्ती है, जिहड़ा ड्राफ्ट बना के दित्ता, उहदे विच किहड़े-किहड़े महत्वपूर्ण पॉइंट है जिहड़े अंदर लैके गए है, किन्ने पॉइंट है, वो सारी गिनती असीं तुहानूं दस रहे हैं। अंदर की कुछ होया और रिपोर्टां तुहानूं असीं दस रहे हैं, जिहड़ियां रिपोर्टां सिर्फ इन्हां तक सीमित हैगियां जां सरकार तक सीमित हैगियां, पर लोगों की कचहरी दे विच, जनता की कचहरी दे विच ये आवाज़ पहुँचनी चाहिए है कि अंदर की कुछ चर्चावां हो रही हैं, क्योंकि अंदरली मीटिंग के विचालों तुहानूं सिर्फ फोटो देखदी है, उत्थे की गलबात हुंदी है वो इन्हां दी जबानी सानूं पता लगता जां साडे सूत्र जिहड़े अंदर बैठे दसदे है। तो इस लई अज भी बस विचों प्रोग्राम होवेगा, किसानों की मीटिंग चो नवा की निकलिया, जस पंजाबी ते सब तो सटीक जिहड़ी चर्चा होवेगी। इस वक्त हरिंदर सिंह लखोवाल साडे नाल मौजूद हैगे। लखोवाल साहब, अंदर की गलबात हुई है? 7 घंटे साडी मीटिंग चली आ, तो सानू कल्ला कल्ला जिहड़ा कानून सी, कल्ला कल्ला आर्डीनेंस सीगा, उहदे ते असीं बहस कीती आ। पहलां तां सरकार सानू समझाउण दी कोशिश करदी आ, पर अज असीं किसानां ने सरकार नू समझा दित्ता वी इह कानून माड़े ने, साडे लई माड़े आ। सरकार मन गई आ, तो सरकार ने कहा वी अगे तां मनदी हुंदी सी वी असीं इह च बदलाव कर दिंदे आ, चेंज कर दिंदे आ, पर असी मन्ने नहीं। असी इन्हां नूं कहा भी असी वापस कराउण ते तुले होए आ, असी इत्थे वापस करा के रहांगे। उहदे लई उन्होंने कहा भी 5 तरीक नूं दुबारा आपां मीटिंग करदे आ, 5 नूं असी दुबारा मीटिंग करांगे। सानूं जिहड़े 50% अज सरकार हेठां आई लगदी आ, असी 100% थले लैके आवांगे। नहीं लखोवाल जी, मैनूं एक गल दस्सो, जिहड़ी 10 पन्नियां दी प्रेजेंटेशन सी तुहाडी, उस प्रेजेंटेशन दे विच जिहड़े पॉइंट सीगे तिन्ने कानूनां दे नाल संबंधित, उहनां पॉइंट्स ते चर्चा होई जां बहस होई? नहीं, चर्चा भी हुई ते बहस भी हुई। ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੱਸਤਾ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਕਾਨੂੰਨ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਹ ਦੇਖੋ ਮੰਡੀ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਸੀਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਡੀ ਤੋੜ ਦੋਗੇ ਸਾਡੀ, ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਵੇਚਾਂਗੇ? 12 ਲੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜੂਗਾ, ਆੜਤੀ ਸਾਡੇ ਫ੍ਰੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਵਿਹਲੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਸਾਡੇ ਵਿਹਲੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੰਨ ਗਏ ਉਹ 'ਚ ਸੋਧ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਉਹ ਮੰਨਗੇ ਜਿਹੜੀ ਭੰਡਾਰਨ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲੈ ਜਾ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਰੱਖ ਦੇਗਾ, ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿੰਗੇ ਭਾਅ ਵੀ ਵੇਚੇਗਾ, ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਮਰ ਜਾਏਗਾ, ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਵੀ। ਤੀਸਰਾ ਫਿਰ ਉਹ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਏਅਰ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਰਾਲੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਬਿਜਲੀ ਸੋਧ ਬਿੱਲ ਵੀ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਲਈ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਲਖੋਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਪਰਾਲੀ ਵਾਲਾ ਆਰਡੀਨੈਂਸ, ਬਿਜਲੀ ਸੋਧ ਬਿੱਲ 2020, ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ MSP 'ਤੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਵੋ ਅਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦੋ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਹੁਣੇ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦੋ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਵੋ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਨਹੀਂ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਡਿਮਾਂਡ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਲੱਗ ਜੂਗਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ, ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਇਜਲਾਸ ਸੱਦਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲੇ। ਨਹੀਂ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ 2 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸੱਦਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਐਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਨਹੀਂ, ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਯੂਪੀ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ, ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਰੋਡ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਦਿੱਲੀ ਦੀ, ਉਹ ਵੀ 2-3 ਦਿਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਹੋਰ ਉੱਪਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ 5 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ। ਚਲੋ ਲਖਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਪਾਲਮਾਜਰਾ। ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅੰਦਰ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੰਕਰੀਟ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੰਦਰ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਮਾਰਕ ਕੀਤੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਪੁਆਇੰਟਸ 'ਤੇ ਕੋਈ ਚਰਚਾ ਹੋਈ? ਚਰਚਾ ਤਾਂ ਮੇਨ ਇਹੀ ਹੋਈ ਆ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਡੈਥ ਦੇ ਵਾਰੰਟ ਨੇ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰੋ। ਮੇਨ ਗੱਲ ਕੀ ਆ, ਹਜੇ ਈਗੋ ਵਾਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਈਗੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਦੇ ਡਰਾਫਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ, ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਲਈ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹਜੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣੇ ਦਾ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਿਲਡ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਇਹਦੇ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਬਦਲੂਗਾ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹੁਣ 5-7 ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਦੇਣ ਲਈ
आम लोगों नूं मार रही अगे तो यह बिल्कुल बंद हो जूगा। ईगो जो तुहानू कौन लग्या तुसीं सारी सरकार नूं ईगो ईगोइस्टिक कह रहे हो जां तुहानू लग्या कि जिहड़े मंत्री तुहाडे नाल बैठक करदे टोटल सरकार नूं इह लगदा वी हुण तक असीं इहदे गोगे गाउंदे रहे बहुत वधिया कानून ने हुण जे असीं वापस लवांगे फिर साडी बेइज्जती होगी। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਵੀ ਹੰਕਾਰ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਦੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਗਲਤ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗਲਤ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕੀਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਠੀਕ ਹੋਊਗਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਏਕੇ ਨਾਲ। ਅਗਲੀ ਬੈਠਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗੀ? ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਸਬਰ ਤੇ ਸਿਦਕ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾਂਗੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਗਲੀ ਬੈਠਕ ਜੋ ਹੋ ਜਾਣ 10 ਦਿਨ ਨੂੰ ਕਰ ਦੇਣ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਕਰ ਦੇਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮਨ ਆ ਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਵੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੈਰਾਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿੰਨਾ ਲੱਗਦਾ ਜਾਵਾਂਗੇ ਰੱਦ ਕਰਾ ਕੇ ਹਰ ਹਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਬੈਠੇ ਹੋ? ਓਕੇ ਕੋਈ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ। ਓਡੀਸ਼ਾ ਤੋਂ ਇਹ ਲੀਡਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੋਊਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਪੁੱਛਣਾ ਪਊਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਆਪਕਾ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ? ਅਕਸ਼ੇ ਕੁਮਾਰ। ਆਪ ਓਡੀਸ਼ਾ ਸੇ ਆਏ ਹੈਂ? क्या बातचीत हुई है अंदर? देखिए हम लोग जो मांग कर रहे थे जो तीनों कानून को रिपील किया जाए रद्द किया जाए गवर्नमेंट उसके लिए तैयार नहीं है, कुछ रिफॉर्म के लिए तैयार है, कुछ संशोधन करने के लिए तैयार है, मगर हम संशोधन के लिए करने के लिए मांग नहीं किए थे, रिपील करने के मांग कर रहे थे। और हमारा कहना है जो 7 घंटा चर्चा रही उसमें कुछ चर्चा में कुछ क्लॉज को जोड़ने के लिए कुछ क्लॉज को हटाने के लिए उस प्रकार का तैयारी है, इसलिए हम लोग आंदोलन चलेगा और कल 11 बजे मीटिंग बैठेगा, रणनीति डिसाइड होगी। परसों फिर गवर्नमेंट बुलाया है डायलॉग के लिए, मगर वार्ता के लिए जो परसों बुलाया है मगर कल फाइनल होगा हमारा रणनीति क्या होगा, वार्ता को आएंगे नहीं आएंगे, आगे क्या रणनीति बनेगा कल फाइनल होगी। नहीं आप मुझे ये बताइए, बड़ा बड़ा साफ दिल से बताइएगा मुझे कि जिस तरीके से ये बात कही जा रही है कि पंजाब हरियाणा में ज़्यादा असर है, जैसे आप ओडिशा से आ गए हैं, आपके साथ कितने लोग जुड़े हुए हैं और वहाँ पर कोई असर है इसका या नहीं है? नवनिर्माण किसान संगठन वहाँ 5 लाख मेंबरशिप है, करीब करीब लाखों लोग खड़ा होते हैं रास्ता पर, और यहीं से उड़ीसा करीब करीब 2000 किलोमीटर है, 2000 किलोमीटर से ही आना और जाना कितना मुश्किल है, इसलिए वहाँ लोग विक्षोभ कर रहे हैं, वहाँ लोग डेली विक्षोभ कल चल रहा है, पूरा धरना दे रहे हैं और विक्षोभ कर रहे हैं। बहुत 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 धन्यवाद आपका। डॉक्टर दर्शन पाल साढ़े ना मौजूद है इस अंदोलन के सब तो पढ़े लिखे आगू। डॉक्टर दर्शन पाल मैं एक चीज़ तुहानू समझना चाहुंदा कि जेडे अंदर तुसी प्रेजेंटेशन लैके गए हो उस प्रेजेंटेशन दे विच जेडे पॉइंट्स तुसी रखे सीगे, एक तो मैनू उन्हां पॉइंट्स बारे दसो किन्ना किन्ने ते इतराज़ सी तुहानू ते उन्हां ते अंदर की चर्चा हुई? नहीं देखो एक तो असी प्रेजेंटेशन जिहड़ी कीती है वर्बली कीती है, लिखती नहीं कीती है कोई, वह साढ़े ना अंदर कह कह दो ड्राफ्ट सी साडा, उहदे च एक दो पॉइंट होर ऐड करके कल इन्हां नूं भेज देंगे असी। उहदे च पॉइंट्स जिहड़े कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग APMC दे विच जो है कि APMC जो प्राइवेट प्लेयर से मार्केट च लैके आऊगी, मार्केट दे विच प्रोक्योरमेंट है जिहड़ी प्राइवेट प्लेयर करनगे, किसान की जिहड़ी फसल है वह सस्ती थोड़ी देर पहला महंगी बिकूगी फिर सस्ती हो जूगी, या कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग दे विच जिहड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा वह किसान दे वास्ते एक तरह का बहुत मजबूर करूगा, उसनू जमीन उहदी जाऊगी। इन्हां एक्ट्स दे उत्ते जदों असीं गल कीती ते उन्हां दे विच उन्हां दा मतलब कि काफ़ी डिटेल च कई साडे साथियों ने रखे इहदे ते, ते उहदे तों बाद दो वारी उन्हां नूं असल च अपनी डिस्कशन करन वास्ते जाके आउण तों बाद उन्हां ने फिर इह कीता कि असी यह तीन बिलों के उत्ते मुड़ सोच के ये कुछ असी सौदा करने वास्ते तैयार हैं। तो डॉक्टर दर्शन पाल मैं वो थोड़े सारा जिहड़ा प्रेजेंटेशन है वो मैं देखी भी है, तुसी उन्हां नूं सौंप के आए हो जां सिर्फ सुना के आए हो? नहीं मैं तुहानूं दस्सिया ना असी सौंपी, तुसी हले देखी नहीं होनी, तुसी कित्थों देख लिया वो अस हले दित्ती नहीं असी किसी ने, तुसी रिवील नहीं कीती की पर कोई सोर्स साडे भी हुंदे डॉक्टर साहब? नहीं तुहाडे कोल होर होनी कोई साडे वाली नहीं, नहीं 10 पन्नियां वाली है मैं वो पढ़ी है सर। अच्छा हां मैं तुहानू कल्ला पॉइंट दस सकदा कंक्लूजन तुसी की लिखिया ते इंट्रोडक्शन च की लिखिया? अच्छा चलो ओहदे च यानी ओहदे च जिहड़ा इह कह लो वी ओहदे तिन्नां कानूनां दे जनरली की इफेक्ट ने ते किवें फेडरलिज्म नूं वी इह जिहड़े बिल ने तुहाडे साडे जिहड़े बिल ने कंटेल करदे ने, किसान नूं करदे ने, किसान की जमीन नूं करदे ने, किसान की पैदावार नूं करदे ने, किसान की वेच नूं करदे ने,
सो टोटल वो असी एक्सप्लेन किया एक कर कल कल बिल बारे भी किया सारे बारे भी किया फिर जनरली की कर। मैं ये जानना चाहना डॉक्टर दर्शनपाल जी सहमति जताई है एक एक्ट के बारह बिंदु चके एक के नौ चके है ये सारे जो पॉइंट्स तुम चके है उन्होंने कि पॉइंट लगता कि सरकार सहमत होंगी नजर आ रही है मैं सिर्फ तुहानू कोई कंक्रीट गल जानना चाहना। नहीं सरकार ने देखो ए पी एम सी के उत्ते सानू ये कहा कि ए पी एम सी के उत्ते जी बाहर मार्केट होगी वो बकायदा फीस लाने बारे सोचा कोई ऐ नहीं सहमत नहीं हुई सोचा नहीं। अच्छा नंबर एक नंबर दो बाहर जी मार्केट होगी उस रजिस्ट्रेशन होगी ये नहीं पैन कार्ड नाल किसी भी मार्केट बनती जी वो आंसरेबल होगा। सिमिलरली कंट्रैक्ट फार्मिंग के भी उन्होंने कुछ पॉइंट इस किस्म के रखे भी कंट्रैक्ट फार्मिंग कंट्रैक्ट है जोड़ा वह वलंटरी होगा जमीन की सिक्योर किसी तरह प्रोटेक्ट की जाऊगी मोटा मोटी उन्होंने जोड़े इस किस्म के पॉइंट रखे से ते इस तो अलावा ये बिलों के बारे उन्होंने इन्ना ही कि ये असं यही सोचते भी किसान के पक्ष च कुछ इस किस्म के असी चेंजेस कर दिए सुधा कर दिए रिफॉर्म कर दिए साडा यही सी भी साडा ये नहीं सरदा इन्हों रद्द किया जाना चाहिए नाल फिर दूसरे इशू तो उन्होंने बोलिया कि प्रक्योरमेंट एंड मार्केटिंग प्रक्योरमेंट एंड एम एस पी के उत्ते असी कंसीडर करते हैं कि यदि गरंटी किवें की जाए ये डिटेल च अगली मीटिंग चाहूँगा। सिमिलरली पराली वाले मसले तो असं कह खेतीबाड़ी बाहर कर दें इस तरह अपना पावर बिल भी 120 असी रीकनसीडर करने वास्ते तैयार हैं। सो इन मसलों के उत्ते गल एक हद अगर तुरी है हले मतलब चौथे राउंड भी आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट है जी थोड़ी झुकी हुई सी तो कुछ चीज़ा कंसीडर करने वास्ते उन्होंने पहली बार इस किस्म का साडे सामने रखिया ने कुछ चीज़ा अगली मीटिंग तो पहला असल साडे सामने जिहड़ा वड्डा एक चैलेंज है वो है कि अगले मीटिंग तक असी प्रैशर होर वधा दिए अपनी मूवमेंट का मतलब है कि लोग वड्डी गिणती होर आ जाण जिहड़े नाके बच गए ने दिल्ली के उन्होंने किसी तरह सील कर दिया जाए तो नाल दी नाल देश के पैमाने से वड्डी मूवमेंट का जिहड़ा जो पंज नूं पुतले साड़े जाने दे लोगों ने अपने अवार्ड वापसी शुरू करती अकालिया ने अवार्ड वापस करते इस तरह बाकी कर रहे हैं ये मूवमेंट जिवें जिवें होर प्रैशर असी मंग अपनी ता ही मना सकते हैं अगर होर क्योंकि देखो एक्ट्स वापस करा एक्ट्स रद्द करा एक वड्डी मूवमेंट मैं नहीं लगता भी कदे एक्ट्स पै रहे इंप्लीमेंट ना होना अड गल है लेकिन एक्ट्स ऐ रद्द करा होए ने कराए ने लोगों ने लेकिन सच्ची मुची जो हाले बड़ा के हटी हो सरकार उदों ही उन्होंने रद्द करा कोई लंबे पीरियड के कोई प्रैक्टिकली चीज़ा नैगेटिव बहुत सारिया सामने आ जाए वो सरकार के अंदरों भी लोग रौला पाने लग जाने भी हाँ वापस लै लो पर जरा हले इस कानून के कुछ तो सिटे निकल लग गए माड़े पर हले सरकार कोविड के बना के हटी है तो वो प्रैशर पा के उन्होंने रिपील करवाना वड्डा चैलेंज है इसलिए सानू होर वड्डे पैमाने ते इहदी जिहड़ी मोबिलाइजेशन लोकां दी करनी पैणी। तुसीं कह रहे हो वड्डा चैलेंज है डॉक्टर दर्शनपाल एक जिहड़ी तुहाडे वल्लों डिमांड की जा रही है कि ओह तुसीं अंदर भी डिमांड की है कि पार्लीमेंट का इजलास सद्या जाए यह जरूरी है पार्लीमेंट का इजलास सदना यह अंदर डिमांड की तुसीं देखो कानून एक्ट नूं रद्द करन दा पार्लीमेंट ही कर सकदी है यह अंदर भी रखिया कि पार्लीमेंट का इजलास सद के इहनूं रद्द किया जाए वह तो क्योंकि होर कोई तरीका ही नहीं है इहनूं रद्द करन दा रिजैक्ट करन दा सो यह एक तो फॉर्म उन्होंने भी पता भी इदा ही होना इस करके तो एक फॉर्मल गल है तो उन्हें मैं जी गल अगे मैं इनू बधाना चाहना कि यह जो इशू असी लैके चले हैं ये इशू दे विच किसानां दी एकजुटता किसानां दी लड़ाई दे विच लोकां दी एकजुटता यह वड्डे पैमाने पर हो रही है। मैं तो एक चाहना यह है भी जे सरकार एक दो दिन दे विच ना मन्नी ता हरियाणे का दावाडोल अगर पोलीटिकल ढांचा हो गया हरियाणे दे विच लोग होर उठ खड़े हुए चौटालिया नूं इस्तीफा देना पै गया ए तुसी अंदर गल्लां करके आए हो ए नहीं अंदर तां की करने सी पार्लीमेंट इजलास दी गल कीती है पार्लीमेंट दे इजलास दी गल कीती है एक ना चर्चा बाहर चल रही है डॉक्टर दर्शनपाल मेरी कोशिश हुंदी है कि मैं जिहड़ी जमीन ते चर्चावां चलदियां उन्हां दी गल्लबात तुहाडे तों जरूर कीती जावे चर्चा चल रही है कि पार्लीमेंट दे इजलास वास्ते जे तुसीं सरकार नूं मौका दे रहे हो इहदा मतलब तुसीं अंदोलन नूं आप लंबा करन दी कोशिश विच हो इस बारे मैनूं थोड़ा जिहा चानना पाओ कि जे तुसीं इह डिमांड करदे पए हो सरकार की फुलफिल करन नूं तैयार है। नहीं नहीं सरकार ने कोई हले कोई ऐसा सरकार तां हले कहिंदी है वी असीं इह सौदा करन वास्ते राजी हां इस करके सरकार ने इन्हों रद्द करने की तो गल ही नहीं की एक गल दूजी गल है भी अंदोलन जिन्ना देखो लंबा हो रहा है सरकार ही करा रही है असी नहीं करा रहे तीजी गल है भी जो सरकार करा रही है तो बीजेपी की NDA की सरकार सेक भी लग रहा है चौथी गल जी मैं एडिशन कर लग्या सी वो यही है कि अगर हुण हरियाणे दे विच इस किस्म का सेक लग गया तो इन्हों की विकट दूजी डिग गई हरियाणे वाली
ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਫਖਰ ਹੋਊਗਾ ਇਹ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਵਿਕਾਸ ਬਲਕਿ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਦੇਣ ਦੇ ਚੱਲਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਹੰਕਾਰ ਹੈ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਉਹ ਲੋਕ ਵਿਰੋਧੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤੱਕੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸੱਟ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰਕੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ ਲੀਡਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹ ਅੰਦਰ ਕਹਿ ਕੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਹੋਰ ਆਗੂਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ, ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਹੋਰਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਹੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ, ਅੰਦਰ ਬਹਿਸ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ? ਬਹਿਸ ਵੀ ਹੋਈ, ਕਾਫੀ ਬਹਿਸ ਹੋਈ। ਕਿਸ ਪੱਧਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀ ਬਹਿਸ? ਮਤਲਬ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਗੱਲ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆ ਗਈ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਸੁਣੋ, ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਸੁਣਾ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬਹਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਲੋਕਾਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਹੋਈ, ਜਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮੰਤਰੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ? ਨਹੀਂ, ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ। ਕਿਸੇ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਆਪਦੇ ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਕੀਤੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੁਛ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬਹਿਸ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ 'ਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਬਹਿਸ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਈ ਆ। ਸੱਥ ਵਰਗੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਸੱਥ ਵਰਗੀ ਬਹਿਸ ਹੋ ਗਈ? ਸੱਥ ਵਰਗੀ ਚਰਚਾ ਤੇ ਬਹਿਸ ਕਹਿ ਲਓ, ਹੋਈ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ ਤੋਂ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਵਾਲ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਫੈਕਟਸ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਫੈਕਟਸ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਬਿੰਦੂਆਂ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਜੰਗਵੀਰ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੁਆਬਾ ਕਿਸਾਨ ਕਮੇਟੀ। ਜੰਗਵੀਰ ਜੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਜੰਗ ਹੀ ਛੇੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਸ ਜੰਗ ਦਾ ਕੋਈ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਵਾਲੀ ਜੰਗ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਉਹ ਕਿਸ ਪੱਧਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਜੰਗ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੁਰੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਨ ਪ੍ਰਤੀ ਦਿਨ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਵੱਧਦਾ ਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆ। ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਆਪਾਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪਹਿਲੀਆਂ ਤਿੰਨ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਇੱਕ ਵੀ ਸੂਤ ਭਰ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਿਸਪੌਂਸ ਇਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਬਹਿਸ ਹੋਈ ਆ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਜੋ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਸਮਝਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਮਾਰਾਂ ਨੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਗੂ ਚੁਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਬਿਲਕੁਲ, ਔਰ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਵੀ ਗਏ। ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਪੂਰਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਾਪਸ ਹੋਣ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਵੇਂ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲਦੇ ਆਏ ਉਹ ਹੀ ਲਾਗੂ ਰਹਿਣ। ਵੇਖੋ, ਆਪਣੀ 7 ਘੰਟੇ ਮੀਟਿੰਗ ਲੱਗੀ ਆ ਉੱਥੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਮੰਨਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਜੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਰੱਖੀ ਆ ਉਹਦੇ ਜਵਾਬਦੇਹ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੀ ਸੋਧ ਕਰ ਦਈਏ ਜਾਂ ਕੋਈ MSP ਦੀ ਗੱਲ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਇਹ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ੋਰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਰੱਦ ਕਰਵਾਉਣੇ ਆ ਅਤੇ MSP ਜਿਹੜੀ ਲਾਗੂ ਕਰਵਾਉਣੀ ਆ। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਪਰਸੋਂ ਫਿਰ 2 ਵਜੇ ਦੇ ਰੱਖੀ ਗਈ ਮੀਟਿੰਗ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਠੀਕ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ? ਮੈਂ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਨਿਹਾਲਗੜ੍ਹ, ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਸੂਬਾ ਮਤਲਬ ਪੰਜਾਬ ਕੁੱਲ ਹਿੰਦ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਹਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚਰਚਾਵਾਂ ਆਈਆਂ, ਉਹ ਚਰਚਾਵਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਆਈਆਂ ਕਿ ਮਾਮਲਾ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਕਹਿਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਬੈਠਕ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਜੇ ਮਾਮਲਾ ਨਿਬੇੜਨਾ ਤਾਂ ਨਿਬੇੜੋ, ਇਹ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਨਹੀਂ, ਐਡੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬਾਕੀ ਦੀ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਤਿੰਨੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਵਿਰੋਧੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ 'ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਤੁਰੀਏ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸਮਾਂ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰੋ, ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਚਰਚਾ ਬਾਹਰ ਤੀਕਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਖਾਣਾ ਆਪਦਾ ਲੰਗਰ ਅੰਦਰ ਮੰਗਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਪਦਾ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਮੰਗਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਪਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਦਾ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ ਛੱਕ ਰਹੇ ਹੋ?
वो ऐसे है, गुरु का लंगर है, गुरु का लंगर कोई भी छक सकता है, और जिहड़ा खेती सकता ही है उन्हें भी आके साडे च अज ये गुरु का लंगर छके है, वो आप भी साडे च आया। उन्होंने सानू बेनती की है, असी कल परसों ही जवाब देता सी भी असी अपना खाना आप लेके आवांगे, असी तुहाडा खाना नहीं लेना, वो फैसला परसों ही हो गया। भावें फिर भी उन्होंने खाना तैयार किया, बल्कि उन्होंने असी सद्दा दिता भी साडा खाना खाओ, खेती सैकटरी साडा होर एक दो आला अफसरां साडा खाना खा के गए ने, और ये इस करके होया जो पहली मीटिंग ते जो असी खाना इतों लिया तो उन्होंने कहा भी असी जिहड़े आए थे किसान आगू उन्हां दी बड़ी खतरदारी की, असी उन्होंने खाना भी खिलाया, असी कहा भी ये चर्चा का विषय बनया, इसलिए असी रोकता भी अगे तो यह कम नहीं करना, फोके पानी दी बोतलों तो बिना चाह भी असी अपनी लंगर चो मंगा के पीती है, खाना भी खाया, जे रात की लोड़ भी पै जाती भी उतो ही मंगा। बहुत धन्यवाद, एक बड़ा चंगा सुनेहा, साडी कोशिश हुंदी है कि असी तुहानू और रिपोर्ट भी दईए जिहड़ी एक चंगा संकेत लैके आउंदी, चंगा सुनेहा लैके आउंदी है। एक चंगा सुनेहा, गुरु दे घर दा लंगर जदों उह तुहाडे नाल छकन लग पैण जिन्हां नाल तुहाडा विरोध है, इहदा मतलब सरबत दे भले दी, सरबत दे फलसफे की गल हो रही है, ये बहुत चंगी गल है। इस रिपोर्ट वाल भी साडा ध्यान जाना चाहिए कि किस तरीके नाल सारी चीज़ां अगे वध रही हैं। निर्भय सिंह जी साडे नाल मौजूद है, निर्भय जी मैं पिछली बार भी तुहाडे नाल गलबात कीती सी, अज की उम्मीद लैके आए हो? कोई उम्मीद तो लगातार मीटिंग से मीटिंग हो रही है, जो नबेड़ ना हो तो कुछ चिर ही निबड़ जाती है गल, दो चार घंटे जो 7 घंटे की लंबी मीटिंग चला कोई मगन शरीर से तशद्दुद वाली गल भी है, इन्नी लंबी मीटिंग च पाउणा लोगों जो फैसले सरकारां नूं पहला करके रखने चाहिए, की देना है तो की लेना है, सानू ही टोई जाना बार बार तुसी ठां आ जाओ तुसी ठां आ जाओ, ये ठीक नहीं है। उन्होंने आपकी राय बनानी चाहिए है, आपके कैबिनेट च सोचना चाहिए, सारे विचारना चाहिए, विचार के साडे नाल गल करनी चाहिए। मैं यूँ लगता भी साडा एग्रीकल्चर मिनिस्टर जी कैबिनेट के बच्चे वो गल ही नहीं रखता, मीटिंग नहीं रखता, जिमें टाली जाने वाली गल है, शायद किसान थक जाएंगे, उन्होंने लगता असी थकन वाले नहीं है, ये तो वो गल ही भुल जाण, ते साडे किसान पूरे तकड़े हो के आए, लड़ाई वास्ते आए आ, ये मैदान दे जंग च लड़नगे, ये तो कणक बीज के आए वढ़न वेले तां जा सकते आ, उदू पहला नहीं जांदे। निर्भय सिंह जी अक्सर बेबाकी च ये सारिया गल्लां करते हैं, जिस तरीके इन्होंने हुण भी किया कि असी कणक बीज के आए वढ़न वेले जावांगे, तुसी कित्थों आए हो जी? उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश से, मुझे लगता है आपसे मुझे हिंदी में बात करनी पड़ेगी, आपका क्या नाम है? मेरा हरपाल सिंह बिलारी। एक चर्चा यहाँ पे बहुत बड़े स्तर पर चल रही है कि यूपी में वेस्ट यूपी को छोड़कर उसका कुछ ज़्यादा असर नहीं है इस आंदोलन का, एक तो मेरा ये सवाल है, दूसरा सवाल ये है कि जिस तरीके से इस आंदोलन को पंजाब तक ही सीमित रखने की कोशिश की गई, उसके बाद हरियाणा भी इनके साथ निकला, यूपी में असल मुद्दा क्या है, यूपी में असल लोग आपके साथ कितने हैं, मुझे वो बताइए। देखो ऐसा है, ये आपको पहले से पता है कि पंजाब में 4 महीने से लोग आंदोलन कर रहे हैं, रेलें रोकी गई, और जो भी कॉल पंजाब से आंदोलन की दी गई वो पूरी कॉल यूपी में पूरी की गई, चक्का जाम भी किए गए, जुलूस निकाले गए, सड़कें भी जाम की गई, गिरफ्तारी की गई, लेकिन सरकार का जो मीडिया है ना राष्ट्रीय, जिसको आज की तारीख गोदी मीडिया बोलते हैं, उस मीडिया की प्लानिंग है ये इस आंदोलन को पंजाब तक सीमित कर कर इसको आगे बढ़ने से रोका जाए, तो बड़ा आसान है उनके लिए, तो ये आप समझ लो, जिस देश में 35,000 ट्रैक्टर खड़े हो 50 जा रहे हैं और आपके 10 लाख लोग यहाँ खाना खा रहे हो, वहाँ सरकार ये क्या कोई खालिस्तानी कभी नक्सलवादी, तो ये सब सरकार का स्टैंड है अपना बात करने का, इसकी पूरी कोशिश ये थी इस आंदोलन को पंजाब का आंदोलन कहकर बदनाम कर दो, लेकिन आज लेकर पंजाब से और कर्नाटक तक पूरे देश में आंदोलन फैल चुका है, सब लोग आ चुके हैं, आज भी कई प्रांत के लोग थे, और क्योंकि लड़ाई पूरे देश की है, पंजाब के लोगों ने शुरू की लड़ाई है, पूरे देश की लड़ाई शुरू की है, ना कि अपने लिए शुरू की है, आज हरियाणा पंजाब, और देखो सबसे बड़ी बात तो हरियाणा में बहुत बहादुरी से उन्होंने बैरियर तोड़े, सब आपके गुरनाम सिंह ने तमाम तोड़ते चले रास्ता दिया, पूरा पंजाब वाला रास्ता दिया, तो बहुत बहादुरी लड़े हरियाणा के लोग, तो आज पूरा देश साथ है इस लड़ाई में, और ये दोनों लड़ाई जो हमारी है, तीनों अध्यादेश वापस हो, खरीद गारंटी कानून बने, ये जायज है, और इनको लेकर पूरा देश लड़ेगा,
और ये बात मनवाई जाएगी। एक आपके जो नेता हैं मिस्टर टकैत, वो उनका बहुत बड़ा इतिहास रहा है जिस तरीके से आंदोलनों का रहा है, लेकिन इस बार जो मिस्टर टकैत हैं वो कहाँ पे खड़े हैं? मैंने आपसे पहले भी बात की थी, लेकिन तब बातचीत में ये निकल गया था बात हो रही है इस बारे में, सब जानते हो क्या है? नहीं, मुझे नहीं मालूम, मैं जानना चाहता हूँ। वो आंदोलन के इतिहास देख लो क्या है, क्या हुआ है आंदोलनों में, और अब कहाँ है क्या है, ये उसके बारे में मैं इस टाइम कोई टिप्पणी करना चाहता, लेकिन उन्हें सब जानते हो क्या करते हैं। नहीं, फिर सवाल उठता है ना, यूपी एकजुट नहीं है, यूपी की जथेबंदियाँ एकजुट नहीं है। मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मैं कहता हूँ उत्तर प्रदेश किसान एकजुट है, यूपी किसान एकजुट है ना। नहीं, मिस्टर टकैत का कोई बेस नहीं है। क्यों नहीं बेस अपना? मैं क्या मना कर रहा हूँ उसके लिए? मैंने क्या बेस नहीं उनका, उनका बेस है, वो भी लड़ रहे हैं, लड़ तो रहे हैं। अब आपके साथ हैं, सब साथ हैं, सब साथ हैं। और आपका बढ़िया बात यह कि फैसला कोई एक नहीं कराया, कोई फैसला सामूहिक होगा। मैं कब देख सकता हूँ टकैत साहब को आपके साथ? आज भी साथ थे बैठक में। अच्छा, और क्या आपकी बातचीत हुई? मेरी बातचीत कोई नहीं हुई, वो बैठे में आता बैठा था, बातचीत कोई नहीं हुई। चलो, मैं आगे ज़्यादा कुछ नहीं पूछूंगा, लेकिन मैं सिर्फ कह जाता हूँ इस बार जो आंदोलन है उसका फैसला किसी एक के हाथ में नहीं है, वो सामूहिक होगा। ठीक, इस बार कोई सौदा नहीं होगा, कोई चौधरी नहीं होगा, कि किसी की चौधरी नहीं चलेगी, सौदा नहीं होगा आंदोलन का, सौदा नहीं होगा आंदोलन का, सामूहिक फैसला होगा, बिल्कुल साफ फैसला होगा, आंदोलन का सौदा नहीं होगा कि होटल बैठ के। आपने बहुत बड़ी बात कह दिया, लेकिन आपने पूरी बात अभी भी नहीं बोली। क्या ये सौदे वाली बात जो आप बोल रहे हो ना, आपने आधी बात बता दिया, इशारा कर दिया, पूरा नहीं बता रहे। मैंने कह दिया ये आंदोलन पूरे देश का है, और जो आंदोलन लड़ रहे हैं वो बहादुर लोग हैं, वो पंजाब से हरियाणा और पूरे देश से आए हुए जमीन है, वो सब ईमानदार लोग हैं। मतलब मेरा कहना है ये सामूहिक आंदोलन है, ये एक व्यक्ति कोई इसका फैसला नहीं करेगा। चलो, तुम बहुत बड़ी गल कहती है कि कोई सौदा नहीं कर सकता गा, सौदा नहीं कर सकता, मतलब है कि किसान आपकी एकजुटता दिखा रहे हैं, तो इस दे उत्ते सीधा इशारा है कि कोई भी एक लीडर आके किसी इस अंदोलन का सौदा नहीं कर सकता। हाँ, ये बहुत वड्डी गल कह रहे हैं। थोड़ा की नाम है जी? मेरा नाम हरपाल सिंह संघा, आजाद किसान कमेटी दुआबा। संघा साहब, सरकार तो कोई उम्मीद नजर आ रही है, सिर्फ ये लगता है तो लटकाया जा रहा है। देखो जी गल आई गलबात आज लाजवाब हो जो किसान आगू ने दलील दतिया, ये लाजवाब हो तो बाद उठ के गए आ, उन्होंने आके यह गल कही आ, असी ए जो तिने जो खेतीबाड़ी बिल आ इन्होंने संशोधन करने लिए तैयार हाँ, तो एम एस पी की भी गरंटी करने को तैयार हाँ, तो दूसरे बिल आ जिन्होंने उत्ते थोड़ी शंका आ, असी वह भी बचारण लिए तैयार हाँ। ये मदर सरकार का पिछे आना, दो कदम पिछे आना, यो सरकार आ जिहड़ी इन बिलों के गुणगान करती नहीं सी थकती, तो कहिंदे सी भी असी ये किसानां दी दुगनी आमदन करन दे लई असी बिल लैके आए हाँ, जिहदे विच एक इंच भी पिछा हटण नूं तैयार नहीं। अज उन्हां दे उत्ते विचार चर्चा करन लई जिहड़ी तैयार होई आ, ते किसान आगूआं ने सारिआं ने एकजुट हो के कहा कि जिहड़े तिन्ने ही बिल आ सानूं वापस तुहानूं वापस लैने चाहीदे, ये तो घट किसान जथेबंदियों कुछ भी मंजूर नहीं है। लगता है कि सरकार पिछे हटने लिए राजी है, पर वो मजबूर है कि पिछे हटना नहीं चाह रही, ये तुसी कहना चाह रहे हो? देखो ये किसान अंदोलन जिहड़ा रोज़ बढ़ रहा, रोज़ इहदे दुआले छकंजा कसिया जा रहा, ये उस अंदोलन के दबा थले ये पिछे हटने को मजबूर आ, तो इनू जिहड़े तिने बेले आ वह वापस लैने पैणगे। बहुत धन्यवाद संघा साहब दस रहे थे। रणजीत सिंह जी, कितों आए हो? मैं हुशियारपुर तो आया जी, आजाद किसान कमेटी का मैं मैंबर आया जी। हाँ जी, रणजीत सिंह जी, अंदरों की आसबंद कोई इशारा लेके आए हो जा हजे भी तुम्हें लगता कि लटकाया जा रहा? लटकाया जरूर जा रहा, पर अंदर तो संकेत ये मिल रहे हैं कि लोगों के प्रेशर हेट अज लोगों के जे जिन्हें भी किसान जथेबंदियां और किसान लोग जोड़े तड़ा तड़ पंजाब हरियाणा यूपी तो आ रहे हैं, वो दबा हेठ जोड़े कानून ये कहते थे वधिया बहुत एक इंच भी पिछे नहीं हटिया जा सकता, अज संशोधन करने तैयार हो गए हैं, तो उम्मीद करा कि परसों की मीटिंग में वह जो बिल है वह वापस हो गए। रोटी दिखा दी किसान ने उ कोई लंगर नहीं छकिया, तो उन्होंने कहा भी आओ थोड़ू लंगर छकाने तो नाले चाह पानी पिलाने वे साडे कोल जिहड़ी साडी बैन आ ये लैके आ रही आ, वे उत्ते असीं तुहाडा कुछ नहीं खाना पीना,
जब तक साढ़े तुम बिलों का कोई ना कोई यदा जो वापस नहीं करते। चलो बहुत वड्डी गल कह रहे हैं कि सरकार है जिहड़ी सोध करन नूं तैयार हो गई है ते अगे ये कहिंदे कि असी रद्द करवाउणा इहनां नूं सोध तक सीमित नहीं रहना गा ते जदों चर्चावां सारियां चलदियां पईआं ने चर्चावां दे विचाले मैं कोशिश कर रहा कि हर जिहड़ा आगू है हर जथेबंदी का नुमाइंदा उहनां दा कोई जिहड़ा पॉइंट है वह रह ना जाए कोशिश कर रहे हैं। तुहाडा की नाम है जी? सतवंत सिंह जी। अंदर की गलबात हुई है, तुसी संतुष्ट हो जो अंदर गलबात हुई है? अंदर सरकार कानूनों के भी सोधा करने मन रही है, असी कानूनों पूरा रद्द करवाना चाहते हैं। सोधा तो क्यों नहीं तुसी मानते? सोधा के नाल के की फर्क पेगा जब पूरे कानून ही ना तो सेंटर दे बनाने भी कानूनी तौर पर गलत ने ते ना एंटी फार्मर कानून ने। सरकार ये गल मान चुकी है कि एंटी फार्मर कानून है? सरकार ये गल मान चुकी है भी कानूनों के कमियां ने, यह गल सरकार मान चुकी है। फूल साहब मैं लगता थोड़ा सिर दर्द करता पाया, मैं पहला भी तेरे को होके गया, थोड़ा बहुत सिर साढ़े लिए ठीक कर लो। सरकार का सिर दर्द करन लग्या कि नहीं? बिल्कुल कर लग्या जी, जे सिर दर्द ना कर लग्या हुंदा तां जिहड़ी एक तरीक वाली एक दसंबर वाली मीटिंग सी उहदे ते उन्होंने कानूनों नूं पूरा किसानों के पक्षी कह रहे थे, एक भी कोई कमी नहीं वह मतलब मान रहे थे। जिहड़ी अज कानूनां च कमी मन्ने है इहदा मतलब जे इधरों मोर्चे ने उन्हां दा सिर दुखण लाया फिर ही वह मन्ने है। तो साडे हिसाब दे नाल जिहड़ी परसों मीटिंग होनी है, 5 तरीक नूं मीटिंग होनी है, परसों जिहड़ी परसों 5 तरीक नूं मीटिंग होनी है उहदे विच सानूं 100% उम्मीद है भी वह कानूनां नूं रद्द करन वाला जिहड़ा असीं कहा सी भी शुरू करो प्रोसीजर स्पैशल पार्लीमेंट सैशन सदो उहदे ते उन्हां नूं आउणा पऊगा, क्योंकि जिन्ना लंबा हो जाता उन्ना ही उहदा जिहड़ा मोर्चा हैगा उहदा घेरा विशाल हो जाता, सारी दुनिया तिकर दियां सारी दुनिया च फैल गया, कनेडा वर्गे मुल्कां दियां असैंबलियां दे विच इहदे पक्ष च मते पास होण लग गए। सो इस करके जिन्ना लंबा हो जाता उन्ना उहदा घेरा सरकार दा तंग हो ही जांदा। नहीं तुसीं जिहड़ी गल कह रहे हो कनेडा वर्गे मुल्कां च अमेरिका वर्गे मुल्कां च इहनां दी गलबात हो रही है, फूल साहब इत्थे एक चर्चा चल रही है कि देश दे अंदरूनी मामलों दे विच दूजे देशां दी दखलंदाजी नहीं होनी चाहीदी। नहीं जी वो ठीक है भी वह दखलंदाजी नहीं, पर एक तरह जिहड़ी दुनिया पद्धर ते किसी मोर्चे नूं हमायत मिलदी है लोक राय हुंदी है, जिहड़ी लोक राय जिहड़ा बनना चाहिए वो जिहड़ा कनेडा दा जिहड़ा हैगा ये डेमोक्रेसी है दुनिया पद्धर ते कोई भी कितने भी ठीक है। एक तो देश च जाके कोई दखलअंदाजी करनी फौजी दखलअंदाजी करनी वो गलत है, पर जिहड़ी एक कोई आम राय है अपनी ओपीनियन देनी यह कोई गलत नहीं है। सो इहदा उत्थे मुजहरे भी हो रहे हैं, अंबैसियां दे अगे मुजहरे भी हो रहे हैं, पर वह दखल तो कोई नहीं, पर उन्हां दा प्रोटेस्ट है एक वो ये मोर्चे दे लई मतलब सही हो रहा है जी। बहुत धन्यवाद तुहाडा, तुसी तुहाडी तबीयत भी ठीक नहीं हैगी, मैं ज़्यादा कुछ ज़्यादा वक्त तुहाडा नहीं लाऊंगा। तुहाडा की नाम है जी? मेरा नाम हरसुरेंद्र सिंह, दुबाबा किसान संघर्ष कमेटी प्रेजिडेंट। अंदर जिहड़ी गलबात हुई है वो तुसी सारी जथेबंदियां उहदे नाल इतफाक रखदी हैं जां तुहाडी कोई वक्री राय भी हैगी है जिहड़ी तुसीं आपदी जथेबंदियां दी बैठक दे विच सांझी करना चाहुंदे हो? देखो जे कोई वक्री वक्री राय होंदी तां एड्डा लंबा संघर्ष ना चलदा, सवा 2 महीने संघर्ष चलदे नूं हो गए आ, ये एक राय एक मन एक सोच के नाल चले आ इसीलिए चल रहा। हाँ जी, जिहड़ा पार्लीमेंट का इजलास है जिहड़ी उहदी डिमांड की जा रही है ये यूँ नहीं लगता अंदोलन को लंबा खिंचन के वास्ते तुम आप तैयार होए पे हो, इन्हें वास्ते एक चर्चा भी चलती पी है कि सरकार तो तुम किस तरीके भरोसा लाओगे? देखो जिदा बिल पास किए गए पार्लीमेंट के उस तरह कैंसल होने हैं, असं इस करके उस तरह डिमांड रखते 22 प्रोसीजर असी कोई कानून तो बाहर नहीं जा रहे, जिन्हें असी कानून दसिया उन्होंने कोई इस गल का कोई जवाब नहीं आया। जी प्रेजेंटेशन तुम अंदर दी है तुम्हारी सारे की सहमति आने वे? देखो बिल्कुल सहमति साड़ी, पर यह सहमति आ कि बिल जे रद्द किए जाए, उस तो घट कुछ नहीं, उस तो बगैर कोई फैसला नहीं साडा। सरकार हुण कित्थों तक आई है? सरकार कहती बचारेंगे सोचेंगे। किहड़े किहड़े मंत्री बैठे थे? जिन्ना भी उत्थे प्रशासन बैठा सीगा सारिआं ने यही हामी भरी आ कि असीं
ये बारे कल विचार करा परसों की मीटिंग रखा असी भी कल अपनी सारी जथेबंदियां बैठना विचार करना उस तो बाद सोचा बहुत धन्यवाद जथेबंदियां विचार करके अगे वधदियां पईआं ते मैं कोशिश कर रहा बस में झटके भी बहुत लगते पे पर मैं इस बस में कोशिश कर रहा कि बस दे विच जिहड़े जथेबंदियां नुमाइंदे बैठे आ जदों मीटिंग चों बाहर आउंदे आ जदों इन्हां तों उदों ही ताज़ा ताज़ा पुछ लिया जाए तो सारिया चीज़ां साफ हो जांदियां कि इह कित्थे खड़े आ ते सरकार कित्थे खड़ी है क्योंकि जदों रात पै जांदी है फिर रात दे हनेरे दे विच जिहड़ियां रणनीतियां बनदियां और रणनीतियां तों बाद चीज़ां होर बाहर निकल के आउंदियां ने पर जदों मीटिंग खत्म हुंदी है मीटिंग तों बाद जिहड़ियां गल्लां सीधे आ के कैमरे दे अगे इह गल कहिंदे आ उहनां विच वजन हुंदा पता लगदा कि अंदर गलबात की होई है असीं उही गलबात जानण दी कोशिश कर रहे हैं। हाँ जी, की नाम है तुहाडा, की गलबात? जगजीत सिंह डल्लेवाला, स्टेट प्रेन भारतीय किसान एकता सिद्धूपुर। जिहड़ी अज दी साडी गलबात है ना, अज दी गलबात नूं पहले तो समझण दी लोड़ है कि सरकार लंबे समय तो यह गल कहिंदी आ रही सी भी कानून बहुत चंगे ने और साडा पूरा देश कल्ले असी नहीं देश का हर वर्ग ये कह रहा है भी कानून बहुत माड़े ने और सरकार मनन नूं तैयार नहीं सी। उस मामले ते आके असी अज एक मैं कहूँगा भी सफलता है पंजाब दे लोकां दी और हिंदुस्तान के लोगों की कि जिहड़ी सरकार कहिंदी सी ना भी कानूनां च कोई कानून ते क्रांतिकारी ने वो सरकार नूं अज मनना पै गया कि इन्हां कानूनां दे विच नौ गलतियां हैगियां, अठ नौ गलतियां। तो जे एक समझ लो नुकते उन्हां दी गल कर रहे हो जिहड़े जिहड़े कॉमन पॉइंट, हाँ कॉमन पॉइंट नौ आ जिहड़े जिहड़े उन्हां ने मन ले। हजे असी तां मतलब इन्हां ते बहस हजे जिहड़ियां असी गल्लां करनियां वो तो हजे बहुत होर ने, जिहड़ियां सरकार मन चुकी है वो नौ ने और जेकर इन असी होर ये खुल के गल होएगी बहस करा भी आह भी गलत है आह भी गलत है तो ये बहुत कुछ गलत है सारा कुछ गलत है। चलो ठीक है, बहुत धन्यवाद डल्लेवाल जी। असी कोशिश की है कि हर आगू की गल सुनी जाए। इन्होंने जी गल अखीर भी ये नौ पॉइंट निकल के सामने आए जी। मैं डॉक्टर दर्शनपाल हराना गलबात कर रहा जी ने प्रेजेंटेशन दी है उस प्रेजेंटेशन बारे तो शायद बार नहीं पता लग्या होगा तो हजे वह किसी को प्रेजेंटेशन है भी नहीं पर असी वो प्रेजेंटेशन देखी है असी वो पढ़ी भी है। इन्होंने हर एक्ट के जोड़े नुकते चुके है उन्होंने नुकत्या के उत्ते अंदर गलबात हुई है। ये बहुत अहम जानकारी है, जस पंजाबी सिर्फ तुम्हें यह जानकारी दे रहा है कि दस पन्नों की रिपोर्ट है। मैं पहला भी यह रिपोर्ट की सी, दस पन्नों की रिपोर्ट है तो उन्हें पांच वड्डे पॉइंट बनाए हुए है जिंदे अखीर के सिट्टा कढ़िया गया कंकलूजन कढ़िया गया। पहले पन्ने उत्ते इंट्रोडक्शन दी गई है, ये सारे पॉइंट्स अंदर विचारे गए हैं, चर्चावां हुई हैं। ये बहुत अहम जानकारी जस पंजाबी तुम दे रहा अंदर की गलबात हुई है, अंदर जो गलबात हुई है अंदर बहस भी हुई है, बहस बड़ी तिखी हुई है। इस तिखी बहस के विचाले जिहड़ी सामने सीधा टकरा देखने भी मिले ये तिखी बहस तो बाद अलग मीटिंगा भी कीतियां गईयां कि इन्हां किसान जथेबंदियां दे नुमाइंदियां नूं अगला प्रोग्राम की दिता जाए। ये गलबात सारी अंदर की गई है। इस तो इलावा अंदर जिहड़ा चाह पानी का बंदोबस्त है तो खाण पीन का जिहड़ा लंच जिन्हों तुसी कहने हो जिहड़ा दोपहर का खाना है उस दू भी इनकार किया गया पिछली बैठक वाग बारों सब कुछ गया इन्हां किसान जथेबंदियों का। तो इन्हां दे दसण मुताबक अंदर खेतीबाड़ी सकत्तर ने इन्हां नाल लंगर छकिया। ये बहुत वड्डी गल है जिस तरीके नाल अंदर ये सारियां प्रक्रियावां अगे वधियां तो एक किसान कहिंदे आ कि सरकार 50% चीज़ां नूं मनण नूं तैयार बैठी है। जिवें जिवें चीज़ां सारियां निकल के बाहर आउंदियां सब कुछ तुहानूं असीं कोशिश करांगे दस्या जाए। बस के विचालों ये सारी रिपोर्टिंग असी कर रहे हैं तो बस में जो इन तो असी सवाल किए कि अंदरलिया खबर साढ़े को जो सामने आ रही उन्होंने तत्थ की है सच की है तो इन्होंने उन्होंने सारिया खबर से तत्था सचा सच से मोहर लाई है। तो इस जस पंजाबी लगातार कोशिश कर रहा तुहानूं ग्राउंड दस्या जाए खेती कानूनों के विचाले जे जेडे इन्होंने खदशे प्रगटाए है। मैं तुहानूं वो भी दसदा किन्ने किन्ने पॉइंट है जिन्हां की गलबात है अंदर की गई है वो भी मैं तुहाडे नाल सांझी करूँगा। नौ कॉमन पॉइंट है जिन्हां ते असहमति है वो केंद्र सरकार नूं ये प्रेजेंटेशन इन्होंने दिती है इन्होंने दस्सिया। APMC एक्ट के 17 पॉइंट है, नोट कर लो ये गल, APMC एक्ट के 17 पॉइंट है, 17 नुक्ते है जिन्हां की जानकारी इन्होंने अंदर दिती है जिन्हां ते इन्होंने सहमति जताई है। असेंशियल कम्युनिटी एक्ट के विचाले अठ बिंदु ने, अठ पॉइंट ने जिन्हां ते असहमत है उन्होंने बारे भी इन्होंने जानकारी अंदर दे दी है।
ਤੇ ਕੰਟਰੈਕਟ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ 12 ਪੁਆਇੰਟ 12 ਨੁਕਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਸਹਿਮਤ ਹੈ। 9 ਕਾਮਨ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਮਨ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਰੇ ਬਿੰਦੂ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੰਬਾ ਵਿਚਾਰ ਹੋਇਆ, ਮੈਰਾਥਨ ਬੈਠਕ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਬੈਠਕ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਇਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅੰਦਰ ਕੀ ਕੁਛ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ, ਇਹ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਮੈਂ ਖੁਦ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇਖੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਸਹਿਮਤ ਹੈ। ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਲਗਾਤਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਗਰਾਊਂਡ ਤੋਂ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੰਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਚਾਹੇ ਬੱਸਾਂ 'ਚ ਝਟਕੇ ਵੱਜਣ ਅਤੇ ਚਾਹੇ ਅੰਦੋਲਨ 'ਚ ਝਟਕੇ ਵੱਜਣ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਲਈ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਧੰਨਵਾਦ।